क्या आपकी भी प्रकृति वात प्रकृति है? अगर आप भी वायु प्रकृति के व्यक्ति हो और योग्य आहार विहार का आयोजन नहीं कर रहे हो, तो वायु की विकृति से होने वाले 80 प्रकार के वायु के रोग आपको भी होने की संभावना ज्यादा है। तो आपको कैसे पता चलेगा कि आप वात प्रकृति के व्यक्ति हो? कुछ ऐसे यह लक्षण है जिसके पर से आप आपकी प्रकृति वात है कि नहीं वह निश्चित कर सकते हैं। वात प्रकृति वाले व्यक्ति खास करके दुबले पतले होते हैं और ऊंचे होते हैं। वात प्रकृति वाले जो व्यक्ति हो उनकी त्वचा श्याम, बहुत ही रुखी और फटी हुई होती है। उनकी आंखें भी बहुत ही रुखी सुखी, दूसर अंदर घस गई हो ऐसी, और किसी मरे हुए व्यक्ति की आंखें हो इस तरह होती है। ये व्यक्ति जब सोते हैं तब प्राय उनकी आंखें आधी खुली होती है। उनके जो दांत होते हैं बहुत ही आगे पीछे मिस योग्य अच्छी तरह से नहीं हुए, और कभी कभी टूटे हुए दांत भी उनके हो सकते हैं। जो वाद प्रकृति वाले व्यक्ति है खास करके जब बोलते हैं तब उनकी वाणी बहुत ही शिथिल, टूटने वाली, हकलाने वाली, या कभी कभी किसी टूटे हुए कांसे की पात्र की तरह भी सुनाई देती है। वाद प्रकृति वाले जो व्यक्ति होते हैं वह उनकी ग्रहण शक्ति बहुत ही तीव्र यानी अच्छी होती है। वो कोई भी चीज बहुत ही जल्दी ग्रहण कर लेते हैं, पर उनकी याद शक्ति बहुत ही अल्प यानी बहुत ही कम होती है। उन्हें कोई भी चीज लंबे समय तक याद नहीं रहती है। उसी तरह उनकी निर्णय शक्ति भी बहुत ही कम होती है। वो कोई भी डिसीजन अच्छे से नहीं ले सकते। उनके शरीर पर जो रुवाटी होती है वो बहुत ही कम होती है, और वह व्यर्थ की बातें बहुत ही ज्यादा बोलते हैं। उन्हें खाने में मधुर यानी कि मीठा, खट्टा, खारा और गरम ऐसी चीजें बहुत ही ज्यादा पसंद आती है। ये लोग स्वभाव में कुछ विलासी, ज्यादा खाने वाले, हंसने गाने और शिकारी और खास करके कलह प्रिय यानी झगड़ालू स्वभाव के होते हैं। वह लोग जब स्वप्न देखते हैं तो स्वप्न में भी वो खुद को पहाड़, पर्वत या आकाश में जाते हुए या चढ़ते हुए खुद को देखते हैं। ऐसे लोग जब चलते हैं तो उनके शरीर में से कटकट व ध्वनि सुनाई देती है। उनके जो बाल है वो बहुत ही रुक्ष यानी कि रुखे हुए होते हैं। और ये जो व्यक्ति है वात प्रकृति वाले जो व्यक्ति है वह द्वेष युक्त स्वभाव के होते हैं और अधन्य यानी कि अभागे या धनहीन होते हैं ऐसा माना जाता है। ऐसे वात प्रकृति वाले व्यक्ति का स्वभाव खास करके कुत्ता, सियार, गीध, ऊंट, चूहा और कौवे के जैसे देखना मिलता है। अगर आप में भी ये लक्षण मिल रहे हैं तो आप भी शायद वात प्रकृति के व्यक्ति हो सकते हैं। जय धन्वंतरी।